फ्रेंड्स, आज हम डेस्कटॉप के अंदर विंडो 10 इंस्टॉल करेंगे। एक एसएसडी अपग्रेड होने के लिए सिस्टम आया है, उस पर आप देखिए विंडो 10 कितना फास्ट ग्रो इंस्टॉलेशन होता है। ये देखिए स्टैंडर्ड बायोस फीचर, इसी के जस्ट नीचे एडवांस बायोस फीचर। यहाँ पे जाके हमें हार्ड डिस्क पे जाके हार्ड डिस्क ड्राइव के अंदर अपना ये पेन ड्राइव को सिलेक्ट कर लेना है, USB डिस्क 2। ये फर्स्ट बूट के अंदर अपना हार्ड USB बूटेबल पेन ड्राइव सेलेक्ट करने के बाद F10 से इसको सेव कर लेना है और ओके कर देना। ये सीधा हमारा पेन ड्राइव से बूट करेगा। ये देखिए नई SSD इंस्टॉल हो रही है इसमें। ये CPU कस्टमर को देना है। ये अब अपना पहले जो 10 से जैसे बूट सेलेक्ट नहीं था वो अपन ने फिर से करके आपको समझा दिया। बूटेबल पेन ड्राइव भी लगी हुई है पीछे। ये आज मैं फिर से विंडो 10 का इंस्टॉलेशन आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि SSD लगाने से क्या फ़र्क पड़ता है। SSD के अंदर देखिए कितना फास्ट ये इंस्टॉलेशन होता है। नेक्स्ट कर देना है इंस्टॉल नाउ। इधर क्लिक कर देंगे अपन, सेटअप इज स्टार्टिंग। यहाँ आई एक्सेप्ट द लाइसेंस टर्म्स। कस्टम इंस्टॉलेशन विंडो नीचे वाले पे, यहाँ पे अपने पार्टीशन अपन को बता देते हैं। ये पूरा ही अपन बना दे रहे हैं फुल एक ही पार्टीशन SSD का। उनको 1 TB इंस्टॉल करना है पीछे। ये पूरा एक पार्टीशन बना के ओके कर देंगे। इसको एक बार फॉर्मेट कर दीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। ये देखिए अब ये जो इसका ये बहुत फास्ट काम करेगा। जहाँ पे अपना ये वाली हार्ड डिस्क के अंदर स्लो विंडो जाता है, SSD लगाने पे अब वो कितना फास्ट काम करेगा। विंडो भी बहुत जल्दी इंस्टॉल होता है इसके अंदर। ये हमारा i5 CPU है। कस्टम इसके अंदर SSD अपग्रेड करवा रहा है। 8 GB रैम लगा हुआ है इसके अंदर। ये देखिए इतनी जल्दी 20% के पास आ गया। देखते ही इंस्टॉल हो जाएगा। SSD आपकी सॉलिड स्टेट ड्राइव और अब NVMe भी आ गई हैं, वो भी अपन इसमें अपग्रेड कर सकते हैं। एक बार मैं NVMe भी इंस्टॉल करके आपको विंडो 10 या 11 इंस्टॉल करके बताऊंगा। इसमें इंस्टॉलेशन बहुत ही फास्ट होता है। सॉलिड स्टेट ड्राइव है ये बहुत फास्ट वर्क करती है। आपका दोगुनी तिगुनी गति से सिस्टम फास्ट वर्क करने लगेगा ये ड्राइव इंस्टॉल करने से। अब ये फ़ायदा है। ज़्यादा महंगी भी नहीं है। अपन इसमें विंडो इंस्टॉल कर सकते हैं और सेकेंडरी डिवाइस आप स्लैब में लगा के उसमें डाटा इंस्टॉल करते रहिए, वो आपका स्टोरेज के काम में आएगा। देखिए इतनी जल्दी 68% भी हो गया है।
70% हो गया है। देखते ही देखते आपका जो काम हार्ड ड्राइव स्लो वर्क करती हैं या कोई जो सिस्टम से परेशान है अपने स्लो वर्क से, वो अपने ज़्यादा महंगी भी नहीं है, ये 1250 की है 5 साल वारंटी के साथ। 200 रुपये इंस्टॉलेशन चार्ज है। अपना आराम से इंस्टॉल करवाइए और अपने हार्ड ड्राइव जो सेकेंडरी में लगवा के अपने सिस्टम को फास्ट करवा सकते हैं, चाहे वो आपका लैपटॉप हो, चाहे वो आपका डेस्कटॉप हो। लैपटॉप में भी लग जाएगी एसएसडी और आपकी हार्ड ड्राइव भी लगी रहेगी। एक पैनी करके आ गया है, वो डीवीडी राइटर हटा के वहाँ पे आपकी हार्ड डिस्क लगा दी जाएगी लैपटॉप के अंदर, और डेस्कटॉप के अंदर यहाँ पे कहीं पे भी अपन दोनों चीज़ें सेट कर सकते हैं। तो ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा खाली ये है कि आपको डिफरेंट बता पाऊँ कि अपने पुराने डेस्कटॉप को भी आप हाईली वर्क, हैवी वर्क और फास्ट वर्क करके अपग्रेड कर सकते हैं। ये प्रॉपर्ली वर्क करने लगेगा, थोड़ा सा खर्चा है उसमें। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट करिए, मैं आपको सब बता दूंगा किस तरह से करना है, इसको इंस्टॉल कैसे करना है। आप ऑल इंडिया में कहीं पे भी मुझसे बात कर सकते हैं, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैं आप स्क्रीन पे दे दूंगा। किसी भी तरह की समस्या हो, लैपटॉप, डेस्कटॉप, प्रिंटर, नेटवर्किंग, चिप लेवल का कोई भी देखिए कितनी फास्ट वर्क कर रहा है, वो हो भी गया वहाँ पे, देखिए मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। अब अपन को फिर से डेल की प्रेस करना है और अपना बायोस फिर से ओपन कर लेना है। अब हमको वापस एडवांस बायोस फीचर पे जाना है और यहाँ पे फिर से हार्ड डिस्क डिवाइस में जाके और यहाँ एंटर करिए फर्स्ट पे, और यहाँ पे आप जो साटा जो आप यहाँ पे कंसिस्टेंट की अपनी ये एसएसडी है, इसको वापस सिलेक्ट करके और F10 से बायोस सेव कर लेंगे और एंटर कर देंगे। ये फिर से बूट कर जाएगा और अब इसकी प्रोसेस इसमें कॉपी हो गया है अपना विंडो, इससे होएगी। बाकी प्रोसेस पूरा वैसे ही है। इसकी स्पीड देखिए कितनी फास्ट है, अच्छा वर्क और अच्छा रिस्पॉन्स कर रही है। ये एसएसडी कंसिस्टेंट की है। बहुत कंपनियों की एसएसडी आ रही है, मैं किसी एक के बारे में नहीं कहता हूँ, सभी अच्छा वर्क करेंगे। किसी एक कंपनी की मैं बड़ाई नहीं करना चाहता। सभी कंपनी एसएसडी जितनी भी हैं अच्छी फास्ट वर्क करती हैं, किसी एक को प्रमोट नहीं करना चाहता मैं। अदर कंपनी की भी आती हैं, WD की हैं, सीगेट की हैं, लैबकेयर की हैं, इंटेक्स की हैं, बहुत एसएसडी वाली तमाम कंपनी हैं। गेटिंग रेडी लिख दिया। ये हमारा फास्ट इंस्टॉलेशन हो रहा है। विंडो 10 10 मिनट के अंदर
इंस्टॉल हो जाता है। फिर से एक बार ये रीस्टार्ट होगा और विंडो अपना इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए जस्ट ए मूवमेंट लिख के आ गया। ये हमारा सभी डिवाइसों को स्कैन करने की प्रोसेस है। वेलकम लिख के ऊपर आ चुका है। जस्ट अ मोमेंट, यहाँ पे अपन इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। ये इंडिया सेलेक्ट कर लिया, यस कर दिया। इंग्लिश इंडिया, यस स्किप कर देंगे। यहाँ पे एक्सेप्ट जो भी करना चाहते हैं कुछ नहीं है। यहाँ पे अपना फाइनली पीसी का नेम दे दीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। ये आपका पासवर्ड देना है, पासवर्ड दे दीजिए, विंडो इंस्टॉल हो जाएगा। ओके, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट जरूर करिए आपको ये वीडियो कैसे पसंद आ रहा है, हमारा चैनल पसंद आ रहा है, जिससे हमको मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू।